तो गाइस अभी हम दौड़ के महादेव जी के आज के ये देख सकते हैं, ऊपर चलते हैं अपन। तो ये माता जी है कुछ, वो देख लो। जय माता दी। और वे हमारे कोई नशेड़ी दोस्त आए, दो नशेड़ी दोस्त आए हमारे। ये एक ये नशेड़ी, एक ये नशेड़ी। ये मेरा फोन चुराएंगे अभी, चोर है। तो चलो आईफोन से कैमरा है, आईफोन से भाई। और वो दो जात्री बैठे आगे, जात्री क्या बोल सकते, थामड़ा ग्रुप। अब नीचे चलते हैं, आपको कुंड भी दिखाएंगे अभी। ये हमारे जूते ये खुल रहे हैं, देख लो। इंडस के है, आपको भी लेना है तो आ जाना हमारे गांव में। तो अभी हम कुंड देखने चले हैं, ढोक देने। हाँ ये नशेड़ी दोस्त है दोनों। और ये देखो कुंड में कचरा ही कचरा। और हम सातवें आसमान पर ये मच्छियाँ हैं, देखो। ये देखो गाइस, ये झींगा देख सकते हो आप। और एक और दिखाता हूँ, ये देखो इतना गहरा नहीं है ये डूब जाएगा। पर ये गाइस ये डूब सकता है। मेरे को तैरना नहीं आता, पर मैं डूबता नहीं हूँ। तो यहाँ पे फोटो भी खींचते हैं अपन। मेरे में इसमें ऐसे फंक्शन है, वीडियो बनाते बनाते फोटो खींचते हैं। तो मेरी अभी 1 मिनट की हुई है, ये कच्चे सूख रहे हैं किसी के। महादेव जी दिखाते रोटी। ओ हमारे महादेव जी रह गए हैं, ये देख सकते हैं आप महादेव जी की फोटो। ऐसे पानी फेंकते हैं, ऐसे ऐसे पानी फेंकते हैं, फिर पानी फाँक मार कर फिर हमारे मस्त हो रही है। ये भाई मेरे यहाँ पे घूमड़ी हो रही है, ये देख लो। यार थामड़ा क्यों लाग रही है। तो अभी ये पानी की आवाज में जाएगा ये। और ये पानी में जाके आ गया गाइस। न जाओ। और ये मैंने पानी पी लिया है। टेन से मारना इन जना करो पानी में रख दो मुंह मार डबगुल। टेनस आज ये तो टेन से मार ना इन जना। तो इसमें कुछ पानी वानी लग गया है, तो मैं आपसे थोड़ी देर बाद मिलता हूँ। तो ये मेरा कैमरा वापस से हो चुका है। वो नशेड़ी एक तो फोटो खींच रहा है, ये खिंचा रहा है। ये जाओ सो दे दियो मेरे को। हेलो गाइस, उसका पानी भी फोन पर पड़ चुका है, ये देख लो। तो इसमें जो देखते हैं ये गुफा है क्या है, देख लो। इसमें क्या दिख रहा है, मेरे को कुछ दिख रहा नहीं है, मैं छोटा हूँ अभी। हाँ और अरे तो यार मुझे तो फिर आग लो डुबाना चाहो, मुझे तो आग ला बना रही फालत डुबाऊं। तो मैं अभी पानी भी दिखाता हूँ आपको। पानी पूरे ये देख लो, साफ दिख रही। मेरे को कुछ पता नहीं है, मैं तो नशेड़ी हूँ। अब मिलते हैं आपसे दूसरे व्लॉग में, अभी एंड नहीं हुआ है। अब मैं हम नानी के जा रहे हैं, होगी यात्रा। अब जिम में जा रहे हैं, हम जिम में जाएंगे। खाटू पुड़ी खा रहा हूँ, बगा के जिम में जा रहे हैं। हाँ। तो मैंने अभी जूते पहन चुके हैं और ये स्वेटर इसको दे दिया है। तो मेरी आवाज़ सही नहीं आती, आप गाइस देख लेना फुल व्लॉग। यार पढ़ाई छोटे छोटे खेवने जान काम ना कर मादर के। मैं बाल क्या बांस रहा है, कौन सी सेट। तो अभी हम गाड़ी में बैठ चुके हैं। ये हेलमेट नहीं है किसी पास, नियम का पालन नहीं करते। और ये हम जा रहे हैं कच्चे रोड, वो कच्ची पगडंडी के रास्ते। नेचुरल। अरे भाई अरे कर दिया फालतू में बेइज्जती कर रहे। हां ये राहुल बेइज्जती मारे। नहीं राहुल नहीं, कैमरा गोरा दिखा बेइज्जती कर। हां देख बार कुछ रुक जा। तो अभी हमारे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। कर वीडियो। हां रे ये लग गाड़ा कर। और इस पीछे वाले बंदे के प्रेशर बढ़ रहा है बहुत जबरदस्त। तो अभी हम एक ब्रेक ले रहे हैं हम थोड़ा सा, समझ जाओ आप किसके लिए ले रहे हैं। अब 4 वे लाइन में चलते